ये है दुनिया का सबसे महंगा खिलौना जिसकी कीमत 30 लाख रुपए है। दरअसल इस खिलौने को रोल्स रॉयस कंपनी बनाती है। रोल्स रॉयस अपनी कार्स की तरह ही इन खिलौनों को भी ऑर्डर पर ही बनाती है और रोल्स रॉयस की टॉय कार अपनी ओरिजिनल कार्स की हूबहू कॉपी होती है। जिस तरह से एक ओरिजिनल रोल्स रॉयस में जितने फीचर्स होते हैं वो सारे फीचर्स इन टॉय कार्स में आपको देखने को मिलते हैं। इस कार को ऑपरेट करने के लिए एक मोबाइल जैसा रिमोट भी दिया जाता है जिससे आप इसको आसानी से चला सकते हैं। इस कार को बनाने के लिए उतना ही समय लगता है जितना कि बड़ी कार को बनाने में लगता है।